सर्दी खांसी हुई नहीं क्या? बैटरी डाउन, बैटरी डाउन, सारी एनर्जी खींच के रख दी। बैटरी डाउन, बैटरी डाउन, कब सिरप लिया फिर भी बैटरी डाउन। इसलिए हिमानी लाए हैं सर्दी जा, पहला कफ सिरप जिसमें है च्यवनप्राश की एनर्जी और जड़ी बूटियों का अनूठा मिश्रण। बाकी कफ सिरप हमें रिचार्ज नहीं कर पाते। सर्दी जा, सर्दी खांसी भगाओ, रिचार्ज भी हो जाओ। हिमानी सर्दी जा।